हेलो गाइज, क्या आप भी सैमसंग का फ़ोन यूज़ करते हैं और आपके में स्पीकर का प्रॉब्लम आ रहा है। आप साउंड बढ़ाते पर भी आपका साउंड वर्क ही नहीं कर रहा है आपका स्पीकर। आप किसी मीडिया प्लेयर चला रहे हैं, यूट्यूब चला रहे हैं, कोई भी सॉन्ग बजा रहे हैं, वो वर्क ही नहीं कर रहा है। तो आपको मैं तो रियलमी फ़ोन में है, लेकिन मैं J7 J2 में यूज़ कर चुका हूँ और मैं प्रॉब्लम सॉल्व कर चुका हूँ इसका। यूट्यूब में बहुत सारी चीज़ मुझे नहीं मिला। मैंने 3-4 दिन ट्राई किए इसमें यूट्यूब में, तो मुझे अपने से मुझे एक ट्रिक मिला। मैं यूट्यूब में सर्च किया था, सब बोलते ना कि आप जाओ मैन्युफैक्चर नहीं, सर्विस सेंटर जाओ, वो हेडफोन का जैक खोल के चेंज कर देगा, ठीक हो जाएगा। मैंने सोचा उतना झंझट कौन उठाएगा, तो मैंने सोचा कोई ऐप सोचता हूँ जिससे कर दूँ। तो मुझे एक ऐप मिला है, मैं आपको बताता हूँ। वो ऐप क्या करता है, आपके हेडफोन को कनेक्शन ही डायरेक्ट ऑफ कर देता है। तो उस ऐप का नाम है हेडफोन मोड ऑफ। जैसा कि मैं सर्च कर लेता हूँ, हेडफोन मोड ऑफ। तो शायद से ये ऐप नहीं करता हूँ, किया था मैंने यूज। मैं रुकिए, मैं दिखाता हूँ आपको। हेडफोन मोड ऑफ सर्च कर लेता हूँ फिर से। ये कीड वाले में चला, रुक जाइए, थोड़ा है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना ना भूलें और चैनल सब्सक्राइब कर दे एक बार प्लीज़ से। आपको सर्च करना है, आप देख सकते हैं हरे कलर का ये वाला, इसे पीले कलर का नहीं करना, हरे कलर वाला आपको इसे इंस्टॉल करना है। 4.8 MB का है। मैं इंस्टॉल कर लेता हूँ। देन आपको ओपन करना है। आपसे ये प्रॉब्लम सॉल्व हो ही जाएगा, नहीं सॉल्व हुआ तो आप मुझे क्या बताऊँ, कमेंट में आप बताएं। सॉल्व तो होना ही चाहिए। J2 और J7 इस टाइप में, J6 जो भी फ़ोन है सैमसंग के, या बहुत सारे एंड्रॉइड फ़ोन, जो भी एंड्रॉइड फ़ोन में साउंड बढ़ाने पर वो रेड दिखाई देने लगता है, वो रेड दिखाई देना आपका ठीक हो जाएगा। तो देखिए, मैं यहाँ से ऑफ़ कर देता हूँ। देखिए हेडफोन मोड ऑन है, तो इसे आपको ऑफ़ कर देना है, जिससे आपका स्पीकर ऑन हो गया। देन आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। आप ट्राई करके देखें, नहीं हो तो दूसरा मेथड यूज करें। अगर उसमें भी नहीं होता है तो मुझे कमेंट करें। या अगर आपका स्पीकर ख़राब है तो वो अलग बात है, लेकिन स्पीकर ठीक होते हुए भी सैमसंग में प्रॉब्लम आ रही है बहुत ज़्यादा। आपको कुछ दिन इसे रखना है, 40-50 दिन, 30 दिन, एंड आपको उसके क्लियर डाटा कर लेना है। आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, बिना ऐप का यूज किए चलने लगेगा ठीक से। मैंने भी किया था, मेरा बिना ऐप का ठीक हो चुका है और चलता है अच्छे से। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग विदाउट इंस्पायर्ड।